I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the वेल हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो पे अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ कॉस्मॉस का स्टर्नर बैकपैक। तो यहाँ पे मेरे पास ये बैकपैक है, यहाँ पे देख लीजिए। तो मैं इसको खोल के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये बैकपैक है मेरे हाथ में। सो गाइस, मैं आपको इस बैग का बारे में एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपको स्कूल के लिए चाहिए तो ये मत लीजिए, क्योंकि इसमें उतना कैपेसिटी नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इतना छोटा है, मतलब यहाँ पे ज़्यादा बुक फिट नहीं होगा। ये कॉलेज स्टूडेंट के लिए अच्छा होगा और ऑफिस वालों के लिए। बट ये एक टेक बैकपैक है, यहाँ पे आप गैजेट वो सब रख सकते हो अगर आप यूट्यूबर हैं, अगर आप ट्रैवल करते हो तो। सो गाइस, ये बैकपैक मुझे सबसे सस्ता में मिला। ऐसा टाइप का मतलब चाहिए था, एक USB वाला और अंदर भी केबल है, और ये लैपटॉप का कंपार्टमेंट भी चाहिए था। ये बैग मुझे मिला सबसे अच्छा में। और अगर आपको स्कूल के लिए चाहिए तो आप अमेरिकन टूरिस्टर, स्काई बैग, वो सब ब्रांड पे जाओ, तो वहाँ पे आपको 700 का रेट का अंडर आपको अच्छा मिल जाएगा। अच्छा कैपेसिटी भी मिलेगा, 28 लीटर 27 लीटर। तो ये 22 लीटर है। बट यहाँ पे ये चीज़ के लिए थोड़ा मतलब यहाँ पे ज़्यादा बुक आप भर नहीं सकते। और यहाँ पे देख लीजिए इसका अंदर का कंपार्टमेंट कैसा है। तो सबसे पहले आपको ऐसा मिलता है पॉकेट, ऐसा है पॉकेट। यहाँ पे पेन होल्डर, एक पेन के लिए, और यहाँ पे पावर बैंक के लिए। तो यहाँ पे पावर बैंक है, पावर बैंक ऐसे जाएगा। यहाँ पे ऐसा लंबा वायर है। तो ये ऐसा बैग आप स्कूल में मत लीजिए। अगर आप छोटा क्लास में, अंडर क्लास 10, तो ये सब बैग मत लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको बस्ता जैसे लोड लेना पड़ता है। कि आपको पता है या आप CBSE स्कूल में पढ़ो या कोई स्टेट गवर्नमेंट वाला, आपको एक सब्जेक्ट का बुक भी लेना पड़ेगा और कॉपी भी लेना पड़ेगा। तो वहाँ पे आपको 10 से 12 हो जाता है कॉपी और बुक लेके, तो काफ़ी वेट हो जाता है। तो उसके लिए ऐसा बैग परफेक्ट नहीं है। ये सब लैपटॉप बैग है, आप लोग देख सकते हो। इसमें लैपटॉप वो सब कैरी करने के लिए होता है। आप लोग देखते हो जो आपका लैपटॉप का साथ बैग आता है, उसमें इतना ह्यूज नहीं होता। वो बस लैपटॉप, चार्जर, हेडफोन, माउस, कीबोर्ड उतना तक के लिए बनाए जाते हैं, उसमें एक्स्ट्रा नहीं होता। तो यहाँ पे बोतल होल्डर भी है 2, तो बोतल भी रख सकते हो बाहर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे लैपटॉप के लिए अच्छा खासा कंपार्टमेंट है। बट आप जो लैपटॉप का बैग देखते हो जो असली होता है, ओरिजिनल लैपटॉप का साथ आता है, तो वहाँ पे एकदम मोटा होता है ये चीज़। यहाँ पे थोड़ा पतला है, तो वो चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा। वो 15.6 इंच का लैपटॉप आ जाएगा। और यहाँ पे पावर बैंक मैंने रख दिया, तो फिट हो गया मेरा पावर बैंक, मतलब और छोटा बढ़ गया इसके लिए। और भी बड़ा फिट होगा, यहाँ पे काफ़ी बड़ा 20,000 mAh का फिट हो जाएगा। तो अभी इसमें लगा के देखते हैं। तो ये ऐसे फिट हो जाता है, और यहाँ से निकालना पड़ेगा केबल। बट ये चीज़ अजीब लगता है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि बैग का अंदर ही चार्ज दे। थोड़ा स्टाइलिश लगता है कि बैग से केबल निकाल के अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हो स्टेशन में, तो वो कूल लगता है थोड़ा, उसके लिए ये चीज़ देते हैं। सो गाइस, अभी मैं इसमें लैपटॉप डाल के दिखा रहा हूँ इसको। लैपटॉप डालने का बाद कैसा लगता है, कैसा फिटिंग होता है। सो गाइस, यहाँ पे देख लीजिए ये बैकपैक। अभी बैक कैमरा में इसका क्लोज लुक अच्छा से दिखाई दे रहा है, तो फ्रंट कैमरा में फोकस नहीं होता वैसे। तो यहाँ पे बैकपैक का लुक मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ, कुछ इस टाइप का है। तो यहाँ पे कुछ देखना है तो पॉज करके देख लीजिए। तो ये ब्रांड का नाम मैंने कभी नहीं सुना, तो मुझे ऐसा टेक बैकपैक चाहिए था, बजट में चाहिए था। 685 ऐसे कुछ है, मतलब 700 का अंडर ही है। तो ये मुझे मिल गया। और यहाँ पे मैं आपको पूरा भी दिखा रहा हूँ अंदर से। तो यहाँ पे पूरा वाटर प्रूफिंग है, एक्स्ट्रा लेयर है कपड़ा का, और यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉकेट है ऐसे। और यहाँ पे पूरा वाटर प्रूफ है, देख लीजिए। ये चीज़ एक्स्ट्रा लेयर है और काफ़ी अच्छा है। और अंदर में ऐसा पॉकेट है, और ये पावर बैंक में कनेक्टेड है। और ये लैपटॉप का कंपार्टमेंट, अभी लैपटॉप लगा के मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे एकदम परफेक्टली फिट हो गया लैपटॉप। ऐसे कुछ फिट हुआ, पूरा अंदर तक नहीं गया, बट जितना गया अच्छा ही गया। तो ऐसे आराम से फिट हो जाता है लैपटॉप, देख लीजिए आप लोग। तो आप कंपनी के जैसे लैपटॉप बैग जैसे एक्सपेक्ट मत कीजिए, क्योंकि वहाँ पे परफेक्टली फिट होता है। ये चीज़ भी एकदम मतलब मोटा रहता है, जो कुशन रहता है, कुशनिंग भी अच्छा रहता है। यहाँ पे उतना भी बेटर नहीं है, बट आप इसमें लैपटॉप ले सकते हो और एक्स्ट्रा सामान भी ले सकते हो। ऐसा टाइप देख लीजिए, एक्स्ट्रा सामान भी जाएगा लैपटॉप लेके। बट आप अगर ट्रैवल करते हो तो यहाँ पे कपड़ा भर के वैसा नहीं ले सकते। तो ये टेक बैकपैक है, कोई स्कूल बैग नहीं है। और रेन कवर यहाँ पे नहीं है। सो गाइस, मैं यहाँ पे वीडियो नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय।